हेलो एवरीवन। तो आज हम लोग है ब्रदर के वर्ल्ड में। ये ब्रदर का है, अंदर किधर गया क्या पता, छोड़ो। ये है मेरा और मेरे ब्रदर का खुद का हाउस। नाम पे करके लिया है, पहले भाड़े पे था। मैं पहले इधर भाड़े पे रहता था, अब मेरे ब्रदर ने मेरे को नाम पे कर दिया मेरे और उसके। ये है मेरा चेस और ये है मेरा ब्रदर का चेस। इधर तीन फिर चार फ्रेंड्स क्या कर रहे क्या पता। क्या हो रहा है ये, हम लोग के पास क्या है। फ्लिंट रख देते हैं, चार कोल रहते हैं, कोल लेते हैं, एक स्वॉर्ड लेते हैं, आलू लेते हैं और एक आलू। ए बूढ़े क्या रे, ए बूढ़े, बूढ़ दे, चल चल। ए फ्रेंड्स में कुछ है क्या देखता हूँ। ओ फ्रेंड्स में दो बूढ़े। अर्धा मांसा होता है माझ्याकडे, दे दे मटर माझा। मैं वुड देते हैं। हाँ ए मैं वुड ले रहा हूँ, तेरा खाना तेरे को दे दिया, पहले ही बोलता हूँ। हम लोग दूसरा चेस्ट में हम जा रहे हैं गाइस। सेकंड चेस्ट, चेस्ट के लिए दो वुड, बस दो वुड कम कर दो, दो वुड, दो वुड, दो वुड का से लो। तो गाइस ये है अपना दुकान, इसमें कुछ नहीं लिखा है, इसलिए क्या है दुकान है अपना छोटू सा। चलते हैं अपना छोटू सा दुकान। ये जमा करते हैं और ले लेते हैं। हम बना लेंगे। ये कैसे बनेगा? शिट, इसके लिए नेदर पोर्टल चाहिए। ए नेदर पोर्टल बनाया तूने? ए नेदर पोर्टल बनाया क्या तूने? नेदर पोर्टल, नेदर पोर्टल क्यों बना, जल्दी चल। अपना वुड तो बन चुका है।
एक्सीडेंट, ऑब्सीडियन। ये सरक सरक, चल चल चल, ज्यादा बच गया। ये मेरा चेशर। हाँ जल्दी बोलता है, देने का नहीं कुछ। हाँ क्या लिया रे? ये क्या खोला क्यों है? मैं भी खोलूँ क्या? मंथन, मैंने बुक शेल्फ बना लिया। किधर रखो बोल? बुक शेल्फ किधर रखो? कुछ तो तोड़ के बता। इधर रखो, रख दो। ले, मेरे को मंथन और 6 वुड ला के दे। 4 है मेरे पास। 2 वुड ला के दे, सिर्फ 2 वुड। मैं करता हूँ और एक बुक शेल्फ। और एक बुक शेल्फ भी बनाता हूँ मैं। मेरे पास नहीं है वुड, इसलिए तेरे को लाने के लिए बोला। पेपर में को दे, वुड दे। अरे वुड दे, वुड वुड ले ले। 6 बुक है। इसको एक बार बोलने के बाद समझ में नहीं आता, कितने बार बोलना पड़ता है। और एक बुक शेल्फ बन गया। ए और 6 ला अंतन, और 6 वुड ला। 6 वुड, 6 वुड। किधर घूम रहे हैं? ये क्या 6 वुड दे। बन गया। इधर लगाओ बोल। इधर लगाता हूँ तो मैं किधर भी लगाता हूँ तो फिर तोड़ के बाद लगा। मैं लगा जाए तो किधर भी लगा दे फिर तोड़ के। पिकैक्स से तोड़ा ना तो गायब होएगा। पिकैक्स से तोड़। देखा बुक बन गया ना, बोला था। ये ले वुड, ठीक है देखेगा। क्राफ्टिंग टेबल से बना।
ये लेदर है क्या? ये लेदर है, लेदर है। हॉर्स को मारा। दे मेरे को दे, एक दे, एक लेदर दे। और तेरे को वुड दिया, वो दे, जल्दी दे। लेदर दे और वुड दे तेरे को दिया वो। मेरा चीज क्यों खोल रहा है? क्या कर रहा है? और 2 ला जा, 2 लेके आ। ये बकेट है क्या? मंथन बकेट है? बकेट है क्या रे? है बकेट? हाँ बकेट है। चेस्ट में दिखता तेरे? चेस्ट में बकेट नहीं है।
दे फिर। ले आ जा दे दे। फॉलो कर मेरे को। मेरे को लाओ, पता नहीं, मैं ढूंढने के लिए जा रहा हूँ। घर घूम गया तो मदद करे। तो घर का रास्ता याद रहेगा ना? हाँ। बन के लगा। बाय बाय।